students, welcome to my channel Digital Students. So today in this video I am going to start chapter number 7, population. In this video we will understand about meaning of population explosion. तो ये जो फर्स्ट टॉपिक है वो समझेंगे। आपको पता है एक्सप्लोजन मतलब क्या? एक्सप्लोजन मतलब बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाना, धमाका, विस्फोट। ठीक है, एक्सप्लोजन वर्ड की मीनिंग ये है। तो पॉपुलेशन का जो फ्लो है कैसे बढ़ जाए, आज हम वो जानेंगे इस वीडियो में। आफ्टर इंडिपेंडेंस इन आवर कंट्री जो पॉपुलेशन का जो रेट है वो बढ़ता ही गया। उसका मेन रीज़न ये था कि जो डेथ रेट है वो लो हो गया ड्यू टू हेल्थ फैसिलिटीज़, ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़, एंड जो बर्थ रेट है वो कम नहीं हुआ, वो उतना ही था। तो जिस वजह से हुआ क्या, डेथ रेट लो था और बर्थ रेट कम नहीं हुआ। तो जिसकी वजह से हुआ क्या, पॉपुलेशन बढ़ती ही गई और जो पॉपुलेशन राइज है वो बहुत हो गया। तो जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं 1931 और अगर 2011 की कंपैरिजन की जाए तो 1931 में पॉपुलेशन थी 36.1% और 2011 में 121.02%। मतलब कि 60 ईयर्स का जो गैप था उसमें 85.7 करोड़, ठीक है, ये जो मैंने नंबर बोले वो करोड़ में, ठीक है, 36.1 करोड़ 121.02 करोड़ कितना राइस हुआ है, 85.7 करोड़ राइस हुआ है, जिसे हम 2.5% भी इंक्रीज हुआ है ऐसा बोल सकते हैं। ठीक है, तो अब ऐसा मेन अभी यहाँ पे तो ये भी लिखा हुआ है ये जो पॉपुलेशन बढ़ना स्टार्ट हुई वो 1970 के बाद हुई है। और अगर हम देखें जो पॉपुलेशन बढ़ रही है उसका मेन इफेक्ट किस पे हो रहा है, तो मेन इफेक्ट जैसे कि पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता ही जा रहा है। हमने लास्ट चैप्टर वही दिए थे, चैप्टर नंबर 5 पॉवर्टी और चैप्टर नंबर 6 अनएम्प्लॉयमेंट। तो दोनों का जो मेन रीज़न होने का कारण है वो पॉपुलेशन राइज ही है। ठीक है, तो आज हम इस वीडियो में हमने जाना कि 2011 और 1931 की हमने कंपैरिजन की और हमने ये जाना कि इसका मेन रीज़न क्या था कि पॉपुलेशन क्यों बढ़ी। तो डेथ रेट कम हो गया ड्यू टू हेल्थ फैसिलिटीज़ एंड बर्थ रेट जो है कम नहीं हुआ, तो इसलिए पॉपुलेशन बढ़ी। ये क्वेश्चन जो है 2 मार्क्स के हिसाब से IMP है, तो ज़रूर पढ़ना। इस वीडियो में बस इतना ही। इफ़ यू हैव एनी डाउट प्लीज़ आस्क इन कमेंट सेक्शन। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज़ लाइक एंड शेयर this video with your friends. If you are new on my channel, please subscribe my channel and press the bell icon so that you can get new videos notification whenever I upload. So thanks for watching this video. See you in the next video.